بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ولا نحن ولا ذلك من الشاهدين. الله أكبر. سورة التين یا سورة التین، سورے کی ابتدا میں لفظ التین ہے، بس اسی مناسبت سے سورے کا نام امتیاز، علامت اور شناخت کے طور پر ہے. چار چیزوں کا تذکرہ ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قسم کے طور پر، ان چیزوں کی قسم کھا کر، اہمیت بتلا کر، اور انسان کو عطا کیے جانے والے فضل کا تذکرہ. اگر وہ باقی رکھتا ہے تو صاحب فضل ہے، اگر نہیں رکھتا ہے تو صاحب اسفل السافلین ہے، اس کو ذکر فرماتے ہیں. ابتدا میں دو چیزیں، انجیر اور زیتون، انجیر کا درخت، زیتون کا درخت، انجیر کا پھل، زیتون کا پھل. اس کی قسم کھائی. روایت کے مطابق جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل کا، پھل میں شمار ہوتا ہے زیتون کا. ہمارے ہاں ہندوستان، اس کے اطراف و اکناف میں زیتون کا بہت کم استعمال کرتے ہیں. ماں باقی دنیا زیتون کو شب و روز، اس کے پھل کو، اس کے تیل کو کھانے میں، پینے میں، لگانے میں، مالش کرنے میں، ہر اعتبار سے استعمال ہوتا ہے. سالن کے طور پہ بھی راست زیتون کے تیل کو سالن کے طور پر بھی استعمال کرتے ہیں، جو ہم لوگ نہیں کرتے، اس لیے ہمارے لیے عجیب دکھے گا. ان دو پھلوں کا یا دو درختوں کا تذکرہ اہمیت بتانے کے لیے بس اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی، اس کا تذکرہ کیا ہے، بس اس سے سمجھ لیا جائے، جبکہ اس کی حقیقت کو جانے یا نہ جانے. طب کی کتابوں میں بیسوں صفحات پر بحث ہے، انجیر پر بھی، زیتون پر بھی. انسان کی روزمرہ کی زندگی کے فوائد کے لیے بھی، خیر ان ساری حقیقتوں کو ہم جانے نہ جانے، جبکہ تفاصیل میں سب کی تفصیل ہے، طب کی کتابوں میں تفصیل ہے. اس قرآن نے ذکر کیا ہے یہ دونوں چیزیں خیر و برکت والی ہیں. انسان کو دیے گئے پھلوں میں سب سے زیادہ فضیلت اور اہمیت والے پھل بھی ہیں. اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے قسم کھا کر بتلا. دوسرا یہ جو دو درخت ہیں، انجیر کے اور زیتون کے، یہ دو درخت جہاں کثرت سے ہوتے ہیں وہ مقام مراد ہے، وہ مقام ہے ملک شام. سب سے زیادہ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کا مقام رہا ہے ملک شام. آج بھی اس کا نام ملک شام ہی ہے، شاید انگریز میں سیریا کہتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی قیام گاہ بھی ہے. بعد میں آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہجرت کروایا، مکہ تشریف لائے، کعبہ بنائے،
کعبہ بنانے سے پہلے حضرت اسماعیل شیر خار تھے، نو مولود، ان کی ماں حضرت حاجرہ کے ساتھ ان دونوں کو وہاں پر چھوڑ کر گئے۔ سورہ ابراہیم میں اس کی تفصیل ہے، 13ویں پارے میں سورہ ابراہیم میں اس کی تفصیل پیش کی گئی ہے۔ الغرض، تو معدن الانبیاء کا مقام جہاں سب سے زیادہ انجیر بھی زیتون کی پیداوار ہوتی ہے، درخت کہہ کر اس مقام کا، علاقے کا نام کہہ کر تو مقام خیر و برکت ہے۔ اور حالات جو آج کے حالات ہیں، ایسے حالات قدیم سے بھی، اسی طرح فلسطین ہمیشہ تاریخ کے اندر بھی ایک سے زائد مرتبہ طویل زمانے تک ملک شام بولے تو فلسطین بھی شامل، فلسطین بولے تو ملک شام، اور یہ حکومتیں ہمیشہ ایک ہو کر بھی رہی ہیں، پھر علیحدہ علیحدہ مملکت کی شکل میں بھی گزرے ہیں، ایسا بیسیوں مرتبہ ہوا ہے۔ تو ملک شام سے لے کر فلسطین تک یہ سب انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی قیام قائم ہے، اور انہی مقامات پر سب سے زیادہ رسہ کشی، قتل و غارت گیری، خون کا بہاؤ جانا آج کی بات نہیں ہے، یہ قدیم سے ہے، آج کی بات نہیں ہے، یہ قدیم سے ہے۔ حکمت، مصلحت اللہ کو معلوم، بات تو یہ ہے لیکن حقیقت، مقصد کیا ہے ہمیشہ الگ الگ رہا۔ فلسطین کے اندر مقصد عقیدے کا ہے، تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کا قبلہ قرار پایا ہے بیت المقدس، بیت المقدس کہو، بیت المقدس کہو، بیت القدس کہو، یہ تینوں طریقے سے عربی کے اندر استعمال ہے، بیت القدس، بیت المقدس، بیت المقدس۔ اس کا تین طریقے سے تلفظ ہے، تینوں اعتبار سے معنی ایک ہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو قدس کا درجہ دیا ہے، بزرگوں کو بزرگی کا، بڑائی کا درجہ اس مقام کو دیا ہے۔ الغرض، یہ زیتون فلسطین سے لے کر ملک شام تک اس کی کثرت سے پیداوار ہے۔ سادہ سیدھے الفاظ میں معنی مطلب یہی ہے، معنی کی گہرائی، حدیث شریف کہتی ہے کہ قرآن کا ہر لفظ جس کے جو ظاہر ہے اس کے پیچھے ایک حقیقت بھی ہے۔ حدیث شریف مشہور و معروف، انزل القرآن علی سبعۃ احرف لکل حرف ظاہر و باطن، قرآن کے ابتدا سے انتہا تک ہر ہر حرف کا ایک ظاہری معنی بھی ہے، ایک باطن حقیقت بھی ہے۔ اسی باطن حقیقت ظاہر کو بتا کر قرآن جگہ جگہ کہتا ہے، افلا تتفکرون، افلا تعقلون، افلا تعلمون، افلا تدبرون القرآن، بلکہ سورہ محمد نے تو یوں کہہ دیا، ہم اعلیٰ قلوب نقبال ہوا، تم غور و فکر کرتے کیوں نہیں، کیا تمہارے دلوں کے اوپر خپل پڑے ہوئے ہیں، یعنی دل کے تالوں کو توڑو، غور و فکر کرو۔ تو ظاہری طور پر تین اور زیتون، انجیر اور زیتون کا پھل کا ذکر، اب اس زمانے میں سارے عالم کی، سارے دنیا کی ہر چیز ہر جگہ کم و بیش دستیاب ہے، صرف انسان کو ضرورت محسوس کرنا، طلب کرنا، آگے بڑھنا ہے۔ قدرت نے تو ہر جگہ فراہم کر کے رکھ دیا ہے، اس زمانے میں تو سہولتیں آسانی سے کر دی گئی ہیں۔ طبی فوائد میں سب سے بڑے فوائد انسان کی زندگی کے لیے، اور خاص طور پر عمر رسیدہ لوگوں کے لیے، بدن کے جوڑوں کے دردوں کو دور کرنے سے لے کر پیٹ کا تنشیہ، پیٹ کی صفائی،
कमोबेश इंसान को लाख होने वाले 99% से ज़्यादा बीमारियों का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ इंसान का मैदा है, पेट है। इसलिए यूनानी तरीके इलाज में किसी भी किस्म की दवा, किसी भी किस्म के मरस के लिए हो, उनकी इब्तदा मैदे की इसलाह से शुरू होती है, धीरे धीरे असल मरस के पास बाद में उनकी रसाई होती है। पन्ने तिब के अंदर कायदा और उसूल भी बना हुआ है, जिस इंसान का मदखल और मखरज सही तो उसको कोई बीमारी नहीं। मदखल खाने का मकाम, खाना चलता हो, निगला जाता हो, फिर हजम होकर निकलता हो, मखरज पेट साफ है। जब इसमें खराबी है, कोई ना कोई बीमारी बदन के किसी भी हिस्से में कुछ भी हुई, अब दूसरे हादसा वगैरह की शक्ल के या आवारिस हुई, वो टेक्निकल खराबी कहते हैं उसको, उसका नाम बीमारी नहीं है। मार लग जाना, कट जाना, हड्डी का मुतासिर होना, टूट जाना, ये फनी खराबी है, बीमारी नहीं है। जो असल बीमारियां एक अलग चीज़ है, जो इंसान की तबीयत को लाख होते हैं। बीमारी का मौजू इंसान का बदन ही है, जब इंसान का बदन है तो उसका आता है, तो उसमें अंजीर का सबसे बड़ा रोल है इंसान को इस्लाह करने के लिए, और जैतून के लिए भी। ख़ासकर उम्र रसीदा लोगों के लिए जो बात बताई गई है, इनके मेदवी पेट के मसाइल में खब्स के मुख्तलिफ शक्लें पैदा होती हैं, उन चीज़ों को दूर करने में सबसे ज़्यादा मरकज़ी किरदार इन दोनों चीज़ों के अंदर है वगैरह। तो गया, इंसान को सेहतमंद रखने के लिए भी, इंसान को फवायद पहुंचाने के लिए भी कुदरत ने जो सबसे बड़े इंतजाम किए हैं, इंसान फितरी तौर पर इधर माइल भी है, अल्लाह की इस नेमत से मुस्तफ़ीद भी है, नेमत की अता करने वाले की तरफ तवज्जो क्यों नहीं। इसी तरह तीसरी और चौथी चीज़ की कसम का ये तूर सीनीन, ये अरबी के अंदर दो तरीक़े से तूर सीनीन, तूर सीना, तूर सीनीन, तूर सैनीन, तूर सीना, ये तीनों अरबी अल्फाज हैं और इस्तेमाल सही और दुरुस्त है। कुरान ने सीनीन, इसी जगह कुरान की तिलावत दोनों तरीक़े से भी है, वह तूर सीनीन भी है, वह तूर सैनीन भी है, लेकिन रायज चलने वाली किराब तूर सीनीन है, पढ़ना वही है। सूरह फातिहा में मालिकी यौमिद्दीन, मलिकी यौमिद्दीन दोनों कुरान हैं, दोनों के खिराब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, सहाबा किराम अलैहिस्सलाम से साबित थे। इसलिए सूरह फातिहा में उसको मीम लाम काफ लिख कर मीम पर खड़ा जबर देते हैं, ताकि ये बताने के लिए ये मलिकी यौमिद्दीन भी है, पढ़ो बिल्कुल सही, मालिकी यौमिद्दीन भी है, लेकिन जो मालिकी यौमिद्दीन जो खिरात राइज है वही पढ़ना है। अगर मलिकी यौमिद्दीन पढ़े तो नमाज होती है, लेकिन नमाज पीछे पढ़ने वालों के लिए उनको उलझन में पैदा करने की इजाज़त इस्लाम देता नहीं। अलगरज तो यहाँ पर वतूरी सीनिन सैनिन दोनों हैं, यानी तूर सैना वो मकाम जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने कलाम फरमाया था, जिस जगह पर अच्छा काम हो वो जगह अच्छी बन जाती है, खैर बरकत वाली हो जाती है। मस्जिद के अंदर अल्लाह के सामने झुकना, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानना इबादत के लिए है, इसलिए मस्जिद बैतुल मुक़द्दस का दर्जा है, इज्जत व अदब वाला तरीक़ा है, दीगर चीज़ों से मना कर दिया गया। और दुनिया के सारे मसाजिद को कह दिया गया इन्नल मसाजिद बनातुल काबा और कमातुल, काबे के अंदर जो अदब व एहतराम है वही एहतराम ज़मीनी तौर पर जितने मस्जिद पूरी दुनिया में फैले हुए हैं वो उसी के जैसी हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा आता है काबे की बेटियाँ,
यानी काबे के जैसा ही अदब व एहतराम का दर्जा रखती है। तो तूर सीनीन जहाँ अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया 124,000 अंबिया किलाम अलैहिस्सलाम में से सिर्फ और सिर्फ इस दुनिया के अंदर दुनिया की ज़मीन पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फजीलत से नवाजा, जगह जगह कुरान में जिक्र है तिलकर रसुल फजलना बाज़ वाला बाज़ जिक्र कर कर वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीम, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया रास फरिश्ते वगैरह के वास्ते के ज़रिए से नहीं। हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम को तमाम अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को जो खसूसियात अता फरमाई हैं वो नौयतें बदल कर वो तमाम चीज़ें आपको अता की। चुनाचे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की शक्ल में बुला कर वो कलाम फरमाए। जितने मौजज़े करामतें अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को अता की गई हैं वो सारी की सारी आखिर ज़मा पैगंबर अलैहिस्सलाम को अता की गई थोड़ी सी नौयत बदल कर तब्दीली के साथ, ताकि जिनको इम्तियाज़ बख्शा गया वो इम्तियाज़ को बाकी रखा अल्लाह ताला ने अलगरज वहाँ अज़ल बलदिल अमीन, और ये बलद अमीन सूरह बलद के अंदर भी ये चीज़ गुजरी ला उक़्सिमु बिहाज़ल बलद के साथ, फिर यहाँ पर भी आई बलद अमीन खाने काबा जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का मकाम है, आपका मस्कन है, आप पैदा हुए नशोनुमा पाए मक्के में नबुवत मिली और सारी ज़मीन के कुर्रे में सबसे पहला इबादत का अल्लाह की इबादत के लिए जो घर का तायुन हुआ अल्लाह ताला ने बैतुल्लाह को किया, तो बैतुल्लाह के तकद्दस की वजह से उसकी इज्जत और अज़मत को बताते हुए कसम खाया। और जब कुरान नाजिल हुआ तो सबसे पहले अरबों में ज़माने जाहिलियत में होते हुए भी खाने काबा का तकद्दस उसका अदब एहतराम उसका तवाफ़ वग़ैरह मुशरिकीन मक्का के अंदर बराबर राइज था। कुछ कुछ शक्लें ज़ायद कर लिए थे जो दीन से ताल्लुक़ नहीं, अपनी अक़ल से राय से फ़िक्र से इस्लाम ने आकर गलत चीज़ों को दूर किया सही चीज़ों को कायम और बाकी रखा। तो इसमें ख़सम हुई या तो खाने काबा की या इसलिए कि अल्लाह ताला का कलाम जो सारे इंसानों की हिदायत के लिए है वो नाजिल करने नुज़ूल का मकाम खाने काबा रहा, बस उसकी ख़सम खाकर एक बात जो इंसान से जुड़ी हुई बताते हैं उस पर गौर करे इंसान वो है कि यकीनन यकीनन खत के माने यकीनन, उसको लाम लगा तो यकीनन यकीनन खसवी अंदाज से माना होते हैं हमने इंसान को पैदा किया सबसे ज़्यादा खूबसूरत ढांचे में शक्ल में सूरत सबसे अच्छा और बेहतर बनाया, फिर तरीक़ा बता दिया उस बेहतरी पे बाकी रहने का, ईमान पर बाकी रहने का, ईमान के तकाज़ों की तामील व तकमील करने का, ताकि वो आसान तकवीम की शक्ल अबदुल आबाद तक हमेशा हमेशा के लिए रहे इस दुनिया में भी आखिरत में भी। इसलिए जितने हदीसें हैं तकारीर सुनेंगे किताबें पढ़ेंगे जन्नत जन्नत की नेमतें जन्नतियों की खूबसूरती जन्नतियों के लिए राहतों का तस्किरा मिलेगा, लेकिन दोजख के अंदर रहने वाले के आराम का तस्किरा नहीं खूबसूरत होने का तस्किरा नहीं इंतहाई बदसूरत हो जाएगा वो अगर ये बाकी नहीं रखेगा। तो सुम रदतना उस फला साफिन, फिर इसी इंसान को हमने सबसे निचले गिरे हुए बद शक्ल बदसूरत ढांचे में उसको बदल दिया। ये बदलेगा नहीं अगर इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात इस तरीक़े पे बाकी रहेगा तो बदलेगा नहीं, तरीक़े से हटेगा तो फिर असल साफ तो सादा सीधा मफहूमत दाखिल। दूसरा सादा सीधा ये भी तफसीर है जो तर्जुमे के साथ हक पर हक है, हमने इंसान को इंतहाई खूबसूरत शक्ल ढांचे में पैदा किया बचपन से लेकर जवानी के ख़त्म होने तक,
उसके बाद बुढ़ापा डाला। हसीना भी हुस्न के लिए जाने जाते देने लगता है इंसान, जब वो बूढ़ी हो जाए बस करीब करीब चिपकली की शक्ल में हो जाती है, चमड़ा चिमट जाता है, फुला करता है। बदन घुलने लगता है, हड्डियों की साख पतली होने लगती है। इसलिए जवानी के अंदर जो हड्डियां हैं उसके अंदर जोश और जज्बे वाली कैफियत बताता है, बुढ़ापे के अंदर बेएहतियाती के साथ चलना करने में थोड़े से बहाने पे गिरते ही उल्ली की हड्डी टुकड़ी होती है। इसलिए पहले से एक पतली हड्डी जोड़ रहती है, फिर मजीद बुढ़ापे में पतली हो जाती है। एक तफसीर तो पूरी तरह सादा सीधा वही, अब हुस्न को अच्छाई को अमन से बाकी रखा, दूसरे इंसान को सबसे ज़्यादा खूबसूरत पैदा किया। बीसों रिवायतें हैं, सारी कायनात के अंदर जितने मखलूकात हैं सारी मखलूकात में इंसान से ज़्यादा हसीन और खूबसूरत हैवान, हयात के लिहाज से हैवान, इंसान भी हैवान है। किसी और को अल्लाह ताला ने पैदा नहीं फरमाया। अबू जाफर मंसूर खिलाफत अब्बासिया का हुक्मरान खलीफा है, उसके हल्के खिलाफत में वज़ारती दर्जे का हामिल एक शख्स ईसा बिन मूसा हाशिमी नामी, उसकी बीवी हसीन जमील खूबसूरत थी, 99% सारे अरब सामी नस्ल के हैं, उनको तारीख़ में सामी उन नस्ल कहते हैं। नूह अलैहिस्सलाम के जो तीन फर्जंद में एक फर्जंद साम है वो नस्ल है। अफ्रीकी बिलाक के जितने लोग हैं जो हबशी हैं, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के एक फर्जंद जो हाम हैं वो हामी नस्ल कहलाते हैं। अब दोनों की तकसीम के बाद फिर सारी दुनिया के इंसान को नस्ल के अतबार से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे फर्जंद याफस हैं, उनकी तरफ जुड़ता है। तो सामी फितरी तौर पर हसीन, फिर हसीनों में हसीन। चांदनी रात में एक मरतबा ईसा बिन मूसा हाशमी अपनी अहिल्या के साथ बैठे हुए थे, तशबीह देते हुए अपनी बीवी से कह दिया, अगर तू चांद से ज़्यादा हसीन नहीं है तो तुझे तीन तलाक। ये सुनते ही बीवी फौरन पर्दे में चले गई, क्योंकि खुले अल्फाज में तलाक कहती। अब ये भी रात भर परेशान बेचैन रहे, दरबार में खलीफा के पास इनकी बेचैनी को देखकर खलीफा ने पूछा, अबू मंसूर ने बेचैनी की वजह तो ये कैफियत बताई, तो सारे उलमा फुकहा से मसला तलब किया, तो सभी सारे फुकहा ने उलमा ने जवाब दिया, सरी अल्फाज में तीन तलाक का जिक्र किया है, तलाक पड़ गई। लेकिन एक आलिम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में से एक शागिर्द खामोश बैठे रहे, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, ज़बान नहीं खोली। तो खलीफा ने पूछा, तुम्हारे खामोश रहने की वजह क्या है, तुम कहते क्यों नहीं। तो उन्होंने औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़कर इस सूरे की तिलावत की, तिलावत करके इस आयत पर पहुँचे, लक़द ख़लक़ना लिंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान से बढ़कर पूरी कायनात में सबसे ज़्यादा हसीन किसी को हमने पैदा नहीं किया। तो फिर जो उसने कहा, अगर तू चांद से ज़्यादा हसीन नहीं है तो तलाक है, तो यकीनन और चांद से ज़्यादा हसीन है, हर इंसान चांद से ज़्यादा हसीन है, खुद कुरान कहता है, तो फिर तलाक ना से। तो फिर फैसला हुआ कि तलाक नहीं।
इसमें इंसान को एक बड़ी फिक्र बताई गई तालीम। अल्लाह ताला ने सारी मखलूक़ात में भी इसी खुस्म के मखलूक़ात को, हैवानों को, जानवरों को इंसान देखता भी है, उनको देखने के बाद उसकी खिलकत में, इंसान की खिलकत में फ़र्क करना। इस्लाम की बुनियादी तालीम है, शुरू से आखिर तक कुरान में जो ये तालीम घूमती है, मैं तफक्कर हूँ नफी खल्क समावाती वल्लाह। अरे अल्लाह ताला की मखलूक में गौर व फिक्र का सबक सीखो, तुमको तुम्हारा बिल्कुल ज़ाहिर तौर पर मालूम होगा। एक लम्हे के लिए भी तुम्हारा रब तुमसे दूर नहीं है, छुपा हुआ नहीं है। उसी मुनासिबत से अल्लाह ने सूरह हदीस में फरमाया वल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन। ये अल्लाह ताला बिल्कुल ज़ाहिर है, लेकिन आँखों से इदराक के लिहाज से वो पूरी तरह बाती नहीं है। तुम्हारी आँखें ला तुदरी को लफ्सा पकड़ नहीं सकते। इंसान की अच्छी हालत में भी उसको मरज का आ जाना, किसी चीज़ का आ जाना, ये भी कुदरत की तरफ से एक सबसे बड़ा इनाम मेहरबानी होती है अपने रब की तरफ तवज्जो करने के लिए। ये चीज़ लायक करने वाली कौन है? तो फिर आए इंसान, उसी इंसान को फिर हम असफल मुस्ताफिलीन में, ये भी कुरानी आयतों में तफसीर जगह जगह सूरह यासीन में है, उमन नुआम में रू नुनक के सूफिल खल्क, जिसको उम्र ज़्यादा देते हैं, इंतहा बूढ़ा कर देते हैं, तो उसकी खिलकत में फिर उसको पलटा देते हैं, कभी अकल में फिक्र में टिकाऊ नहीं रहता, कभी बचपन जैसी कैफियत हो जाती है, कई आयतों में उसकी वजाहत की गई है, अर्जल उम्र उसको कहा गया, कभी उसमें आदमी झुक जाता है, अब सीधा खड़े रहकर खड़कपन उसमें ख़त्म हो जाता है। यह आमतौर पर इंसान में, हर हर इंसान के अंदर होना ज़रूरी नहीं, चंद इंसान इससे मुस्तस्ना भी रहते हैं, भले 80-90-100 साल के भी होते हैं, अपनी उम्र को बाकी रखते हैं। एक वाक़ा हैदराबाद का भी गुजरा है, दादा बेटा पोतरा, एक साहब को मसले की ज़रूरत पड़ी पूछने की, मस्जिद में तीनों हाजिर हैं, मस्जिद के तीन कोनों में तीनों हाजिर हैं, जो पोतरा है काफ़ी उम्र रसीदा, बड़ी दाढ़ी, सफ़ेद बाल, ये शख्स महसूस किया कि मसला पूछने के लिए बड़े बुजुर्ग दिख रहे हैं, सफ़ेद दाढ़ी बड़ी, उसको देखकर उनसे मसला पूछने के लिए आगे बढ़ा। उन्होंने मसला सुनकर कहा कि मेरे वालिद मोहतरम वहाँ बैठे हुए हैं, उनसे जाके पूछ लो। वालिद मोहतरम कहकर बताया तो देखे तो बेटे से उम्र में कम महसूस हो रहे हैं, उनके दाढ़ी वगैरह के बाल अभी पूरी तरह सफ़ेद नहीं हुए। जब उन्होंने मसला सुना तो कहा कि मेरे वालिद साहब उस कोने में मस्जिद में बैठे हैं, उनसे पूछो। जब उनके पास देखे तो बड़े अधड़ उम्र के 35-35 साल के महसूस हो रहे हैं दादा जान, और वे सुनकर हैरान हो गए। खैर मसला पूछ लिया, इसकी हकीकत जानने के लिए बड़ा पीछे पड़ते हुए दादा जान से जब उनके बात पूछा तो कहने लगा मियाँ वो जो पोतरा है ना उसकी बीवी बड़ी तेज़ है, तर्रार, कभी ज़िंदगी में सुकून नहीं रहा, बस जिसकी घर में ऐसा रहता है उसकी उम्र ऐसी छोटी। अब मेरे बेटे के हाल उन्हें उतनी तेज़ नहीं है, कुछ तेज़ भी है कुछ भी नहीं है, इसलिए उन्हें ऐसा है। मेरी बीवी के साथ हमेशा ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, इसलिए मैं आज भी ऐसी छोटी। मैं इतना बड़ा होते हुए भी मैं जवान दिख रहा हूँ, पोता बूढ़ा दिख रहा हूँ। खैर उनका एक लतीफ़ा था, यानी हालात का रद्द अमल भी इंसान की तबीयत पर, मिजाज पर होता है, ये एक हकीकत है। अलग तो यानी असफल साफिलीन हर एक के साथ होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन मुतलक इंसान के साथ जुड़ा हुआ है। तो इस कैफियत के अंदर भी कौन इंसान इतना कमज़ोर उम्र में ढला हुआ मजबूर बनना चाहेगा? लेकिन बनाने वाली तो अल्लाह ताला है। देखो हमने ऐसा किया, ऐसा भी किया, ये भी कैफियत कुदरत की
लेकिन इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात, जो लोग ईमान लाकर ईमान के तकाज़ों की तामील व तकमील, जितने चीज़ें करने के दीन इस्लाम शरीयत बताई गई है उसका करना, उसको इख्तियार करना, उसको यकीन समझना, अमल साले कहलाता, तो उनके लिए अजर इतना बड़ा सवाब है, कभी ख़त्म नहीं होगा। यानी दुनिया में भी खैर बरकत होंगी, आखिरत में भी होंगी। वो हुस्न जो दुनिया में अता किया था, इसी हुस्न के साथ आखिरत में अबदुल आबाद तक रहेगा। बस ये इंसान की दो कैफियतों के ऊपर देखकर क़यामत के क़ायम होने का, हिसाब किताब के होने का, मरने के बाद उठाए जाने का यकीन रखने में फिर पीछे क्यों हट रहा। हमारा युकद्दिबु कबादुद्दीन, अब इन सारी चीज़ों के बाद अब बदले का दिन, क़यामत के दिन, हिसाब किताब के दिन का यकीन वाली कैफियत क्यों नहीं रखता। रखता हूँ कहता है तो फिर अमल क्यों नहीं करता। अमल के साथ जुड़ जाना हर मामले में, तो मालूम होगा कि आखिरत के ऊपर पूरा यकीन रखता है, अकीदा रखता है। वरना ज़बान से कहना काफ़ी, वो ज़बान का असर दिल में होना। इख्तिताम करते हैं, क्या अल्लाह तबारकुल्लाह सारे हाकिमों से सबसे बड़ा हाकिम नहीं है? यकीनन है। इसलिए सूरह की तिलावत ख़त्म होते ही सुन्नत फरमा दिया गया है, नाम अना ज़ालिका मिनश्शाहिदीन, मैं इसका गवाह हूँ, जब भी खिरात करते हैं। और वो बात तो बता दी गई, वज़ू से लेकर आखिर सूरह तक अल्लाहु अकबर कहना सुन्नत है, मुस्ताहब है। अगर नहीं कहता तो सादत से महरूम है, लेकिन करने पर सवाब है। अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह की तकबीर है।